आज बात करेंगे एस्कॉरिल एलएस सिरप के बारे में, जो ग्लेनमार्क कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग की जाती है। इसकी जो एमआरपी रहती है लगभग 140 की एमआरपी में मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल रहती है। बात करेंगे इसके कंपोजिशन के बारे में। इसमें लियोसाल्ब्यूटामॉल सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड एंड गुआनफेंसिन रहता है, जो 100 ml की सिरप रहती है, जिसका यूज खांसी यानी कि खांसी के साथ जो बलगम आता है उसमें यूज की जाती है। फेफड़ों में जो म्यूकस जमा होता है उसको बाहर निकालता है। अस्थमा की शिकायत रहती है, सांस फूलती है जिसकी, उसमें इस सिरप को दिया जाता है। इसका जो डोज रहता है 5 से 10 ml, आप 2 से 3 टाइम दिन में यूज कर सकते हैं। थैंक यू।